हाय फ्रेंड, क्रिएटिंग ऑफ द डे मोस्ट वेलकम टू अमन्ना हाईटेक ऑनलाइन बुकिंग कारवास पर आपका हार्दिक स्वागत है। ये भाई साहब की गाड़ी थी, बलडोर गांव से ऑनलाइन बुकिंग देख सकते हैं। तो इस गाड़ी बोनट खोल भाई साहब, इस गाड़ी का जो मैंने फुल ड्राई क्लीनिंग, नीचे की ड्राई क्लीनिंग भी होती है दोस्तों। डीजल का पहले स्प्रे करके ऑटोमेटिक मशीन से, उसके बाद डीजल का कपड़ा और उसके बाद फिर से डीजल लगाया जाता है। तो ये इंजन मैं आपको दिखाना चाहूँगा। दिस स्कॉर्पियो लुकिंग टू प्रिटी, देख सकते हैं कितनी चमचमा रही है। इस काम में दोस्तों मेरे को 3 घंटे लगते हैं, 2.5 से 3 घंटे के अंदर मैं करता हूँ। बोनट लगा दो इसके, 2.5 से 3 घंटे लगते हैं। और ये काम दोस्तों मैं रिजनेबल प्राइस पर करता हूँ। 3 घंटे के 300 रुपये तो दोस्तों ज़्यादा नहीं है। लेकिन जो भाई ऑनलाइन बुकिंग करता है, पेटीएम पेमेंट करता है, तो उसको 50 रुपये का मैं डिस्काउंट देता हूँ दोस्तों। तो आप वॉच कर सकते हैं स्कॉर्पियो का जो इंजन है, लुकिंग न्यू इंजन देख सकते हैं किस तरह से चमचमा रहा है। किसी से कोई भी डस्ट, गंदगी या मड कुछ भी नहीं दिखा सकते आप। तो दोस्तों आप भी ये काम करवा सकते हैं। नीचे का भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा, बारीकी विशेष वर्क हो मन्ना का। सो प्लीज़ कीप वॉच दिस वीडियो। देख सकते हैं नीचे प्योर क्लीन किया गया है। इनके जो डिस्पैंड होते हैं उनको भी साफ, और अंदर से इनके भी अंदर से कपड़ा लगा के डीजल का देख सकते हैं। दोस्तों आप लाइव देख रहे हैं, आपको धूल मिट्टी दिखाई दे, कमेंट बॉक्स में आप डाल सकते हैं अमन्ना हाईटेक यूट्यूब चैनल पे। सो आई वांट हम्बल रिक्वेस्ट टू ऑल माय डियर फ्रेंड, सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। और आपकी गाड़ी सालों साल चलती रही है, इसलिए मशहूर है अमन्ना हाईटेक ऑनलाइन बुकिंग कारवास। देख सकते हैं नीचे से जो और मेरी रैंप वॉच कर सकते हैं दोस्तों। ये 4 फुट ऊंडी रैंप है, जिससे कि आराम से गाड़ी विदाउट हाइड्रोलिक जैक के यहाँ पर वॉश होती है। हाइड्रोलिक जैक भी है मेरे पास, मैंने इसलिए इंस्टॉल नहीं किया है कि उस पर अलाइनमेंट ज़्यादातर गाड़ियों का अक्सर आउट हो जाता है। तो मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन बुकिंग कीजिए और डिस्काउंट ऑफर का अमन्ना हाईटेक कारवास का फ़ायदा उठाइए। और उधर मेरा लोगो वॉच कर सकते हैं दोस्तों। सो प्लीज़ कीप सपोर्ट मीर। मैं भाई साहब की जो गाड़ी थी इनसे बात भी करवाना चाहूँगा। तो भाई साहब क्या नाम है आपका? रतन चौहान जी। हमें ये हाँ, रतन सैनी जी, सॉरी दोस्तों। तो हमें ये बताइए कि यहाँ पर कैसा काम होता है, आपकी जो गाड़ी वॉशिंग हुई कैसी हुई? और अगर आपको नंबर देने हो 10 में से अमन्ना हाईटेक कारवास को कितने नंबर देंगे? तो देख सकते हैं 100% सेटिस्फाई। और बलडोर गांव की कुछ गाड़ी वालों के लिए कुछ कहना चाहेंगे? देख सकते हैं 100% सेटिस्फाई रतन सैनी जी। तो थैंक यू दोस्तों, बाय, मीट यू वंस अगेन नेक्स्ट वीडियो, बाय।